ਤੱਕ ਦਾ ਸਾਨੂੰ ਪਿਛਲੇ ਪਿੰਡ ਵਾਲਿਆਂ ਜੇ ਆਣਾ ਸਮਝੀ ਇੱਥੇ ਸ਼ੈਤਾਨ ਵੀ ਆ ਜਾਏ ਨਾ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਲੜਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਚੌਧਰੀ ਜੀ ਕੀ ਪੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ? ਮੈਂ ਪਿੰਡ 'ਚ ਰਹਿਣਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਦੱਸ ਦਿੰਦਾ ਕਿ ਸ਼ੈਤਾਨ ਦਾ ਕੀ ਕਸੂਰ ਸੀ। ਲੈ ਬਈ ਤੇ ਇਹ ਗੱਲ ਏ ਕਿ ਅਸਾਂ ਤੈਨੂੰ ਜਾਣ ਲਈ ਅਸਾਂ ਇੱਥੇ ਹੀ ਰੱਖਾਂਗੇ। ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਵਾਂ ਕਿ ਅੰਨ ਪਾਣੀ ਦਾ ਕੀ ਬੰਦੋਬਸਤ ਹੋਵੇਗਾ? ਅੰਨ ਪਾਣੀ ਪਿੰਡ ਦੇ ਜਿਸ ਘਰ ਜਾਵੜੇ ਨਾ ਅੰਨ ਪਾਣੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲੇਗਾ। ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਵਾਂ ਪਿੰਡਾ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇਗਾ ਤੇ ਉਸ ਘਰ ਦੇ ਬਰਤਨ ਵੀ ਆਪਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੜਾ ਦੇਗਾ ਭਾਂਡੇ। ਓਏ ਆਹੋ, ਜਿਸ ਦਿਨ ਲੜਾ ਦੇਗਾ ਉਸ ਦਿਨ ਗੱਲ ਕਰੀ। ਇਹ ਸੁਣ ਲੈ ਮਰਦੇ ਤੇ ਲੱਸੀ। ਤੌਬਾ ਕਰੋ, ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਕੱਢਣਾ ਹੈ ਮੈਨੂੰ। ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਤੇ ਫਿਰ ਕਹੋਗੇ ਕਿ ਚੁਗਲੀ ਕਰਦਾ। ਹੁਣ ਉਸ ਪਿੰਡ ਦਾ ਮੁੰਡਾ ਹੈ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿੰਡ ਦੀ ਕੁੜੀ ਹੈ। ਉਹ ਤੂੰ ਕਿਤੇ ਤੰਬਰੀ ਦੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ? ਉਹ ਚੁੱਪ ਕਰ, ਗੱਲ ਕਰਨ ਦੇ। ਹਾਂ ਬਈ, ਕੀ ਹੈ ਉਸ ਕੁੜੀ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਨੂੰ? ਕੁੜੀ ਉਸ ਮੁੰਡੇ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਕਮਲੀ ਹੋਈ ਸੀ। ਮੁੰਡਾ ਪਰਦਾ ਫਰੋਸ਼ਾਂ ਨਾਲ ਮਿਲਿਆ ਹੋਇਆ ਵੇ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਤੰਗ ਆ ਕੇ ਉਹਦਾ ਵਿਆਹ ਕਰ ਦੇਣਾ ਤੇ ਮੁੰਡੇ ਨੇ 500 ਰੁਪਏ ਪਰਦਾ ਫਰੋਸ਼ਾਂ ਕੋਲੋਂ ਘੱਟ ਲੈ ਕੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਕਰ ਦੇਣਾ। ਲੈ ਬਾਈ, ਪਹਿਲੀ ਜੜੀ। ਰਾਜੀ ਕਰ ਸਕਣਾ ਵਾ, ਪਰ ਜੇ ਤੇਰੇ ਪਿੰਡ ਵਾਲੇ ਪੁਰਾਣੀ ਦੁਸ਼ਮਣੀ ਛੱਡ ਕੇ ਨਾ ਤੇ ਸਾਡੇ ਪਿੰਡਾਂ ਲੈ ਕੇ ਚੁੱਕ ਜਾਣ ਤਾਂ? ਪਿੰਡ ਵਾਲਿਆਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਨੀ ਕਹਿ ਸਕਦੀ, ਪਰ ਅੱਲਾ ਦੱਸੋ ਮੈਂ ਅੱਜ ਤੱਕ ਕੰਡ ਕਰਕੇ ਨੀ ਚੁੱਕੀ ਤੇਰੇ ਪਿੰਡ ਵਾਲੇ।
पर सिर्फ तेरे इज्जत करने की बन रहा है कमलिए, तेन चाहिए तू अपने पिंड वाले भी मना। बोली इज्जत तो बड़ी बुरा रह जाती है, मैं प्यार कर रही हूँ पर इस मैच तक अपने दिल गल की थी कि ताडे कुड़ी ने लोग कमली कमली आखते हैं, तुम यह रिश्ता उस मुंडे क्यों नहीं कर देंगे जिन्हें कमली बनाया। ओहो एला सच कौन मनता ही बीबी भला होगी, असी मन सकते हैं नंबरी जी वो लोग कमली का रिश्ता देने लिए रजामंद हो जाए ना तो मैं अपने पुत्र उसे ब्याह ले तैयार हाँ। मेरा ख्याल है तुम रिश्ता मंगन की कोशिश करो तो इनकार नहीं करे। लो भाई आ सच बात सलाह भी देन लग पी जे तो फिर यदि सलाह मेरे दिल उ लगी है, तू दस तेरा की ख्याल है। वो साडा ख्याल सुहा होना है, वो तेरी मत से पुत्र के इश्क ने मार सुटी है तो साड़ी तो अजे कायम है। वो बेवकूफा भला यह दस उन्होंने तो साड़ी दुश्मनी च हूं तक बंदे किन्ने कतल हो चुके हैं। यह ठीक है पर पुरानी दुश्मनी तिया पुत्रां दे रिश्ते करन नाल ही मुकदी हुंदी जे। सच आखे भैन सची है, जवानी ते ठीक सी असी लड़दे रहे उन्हां नाल ते ओह लड़दे रहे साडे नाल, पर हुण असी इह नहीं चाहुंदे कि साडियां औलादां भी उस तरह खून दी होली खेड। आहो जी भाई साडे घर दी गल हुंदी ना ते साडे सामने भावें साडी धी ते भावें साडा पुत्र दोवें तड़फ के मर जांदे ना, पर असी इह कम ना करदे जिहड़ा तू करन लगा है। तोहा घर नंबरी जवान ती आ मते उहनां नाल मेरे पुत्र बौली वगरा तेरी ती भी उस पिंड वाल मूह करके बहना शुरू कर देवे। ये बौली का प्यो नहीं ते इश्क ते पुत्र नूं होया है ते प्यो पागल होया फिरदा है। ओ मैं नंबरी आ मेरी ती उस पिरख करे ला उहदी अख कर दिया उहदे गाटा ला दिया। अकला वाले चुप्पे देखे
ਸ਼ਕਲਾਵਾਲੇ ਛਾਵੇਂ ਹਾਂ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਰਤ ਰਤਾਏ ਹਾਂ ਜਹਾਂ ਵੱਡੇ ਅਕਲ ਦਾਨਾ ਜਰਾ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਕੇ ਜਾਈਂ ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਬੀਬੀ ਇਹ ਗੱਲ ਕੰਨ ਚ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਸੜੇ ਆਮ ਇਹ ਗੱਲ ਉਹ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਸੜੇ ਆਮ ਹੋਵੇ ਇਹ ਭਲਾ ਦੱਸ ਹਾਂ ਕਬੂਤਰੀ ਹੈ ਕਿ ਕਬੂਤਰ ਫੜੇ ਆ ਗਏ ਕਪੂਰੀ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਹੀ ਦੱਸਣਾ ਬੀਬੀ ਜੀ ਇਹ ਕਬੂਤਰ ਹੈ ਕਿ ਕਬੂਤਰੀ ਉਹ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜਨਾਬ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਮੁੱਕ ਚੁੱਕ ਗਿਆ ਹੁਣ ਦੱਸੋ ਕਬੂਤਰ ਹੈ ਕਬੂਤਰੀ ਇਹ ਗੱਲ ਤੇ ਇਹਦੇ ਅੱਗੇ ਦਾਣਾ ਪਾ ਕੇ ਵੇਖ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਜੇ ਤੇ ਇਹ ਚੁਗੇਗਾ ਤੇ ਇਹ ਕਬੂਤਰ ਹੈ ਤੇ ਜੇ ਇਹ ਚੁਗੇਗੀ ਤੇ ਕਬੂਤਰੀ ਕਿਉਂ ਕੁੜੀ ਆਓ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾਣਨਾ ਉਹ ਇਹ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਦੁਸ਼ਮਣਾਂ ਦੇ ਪਿੰਡ ਚ ਰਹਿੰਦਾ ਸੀ ਉਹ ਤੂੰ ਸਾਡੇ ਸੱਜਣ ਦੇ ਪਿੰਡ ਚ ਰਹਿੰਦਾ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਇੱਥੇ ਆਉਣਾ ਹੀ ਪੈਣਾ ਸੀ ਕਿਉਂ ਦੋਰੀਏ ਮੈਂ ਤੇ ਤੇਰੀ ਜਦ ਪੁਛਤਾ ਨਾ ਜਾਣਦਾ ਵਾ ਪਹਿਲੋਂ ਮੈਨੂੰ ਖਾਬਾਂ ਚ ਮਿਲਦੀ ਰਹੀ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਪੈਸੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰਾਉਂਦੀ ਰਹੀ ਹੈ ਉਹ ਹਾਲੀ ਤੱਕ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਨੇ ਗਈ ਗਈ ਉਹ ਗੋਰੀਏ ਉਹ ਮੇਰੀ ਸੁਣ ਉਹ ਕਿਹਦੇ ਕਹਿਣੇ ਤੇ ਲੱਗ ਗਈ ਹੈ ਉਹ ਇਹਨੇ ਤੇ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਪਿੰਡ ਲਾ ਕੇ ਤਬਾਹ ਕਰਾ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਰਫਤਾ ਰਫਤਾ ਲੈ ਤਬਾਹ ਕਰਾ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਉਹ ਮੈਂ ਕੋਈ ਜ਼ਲਜ਼ਲੇ ਦੀ ਨਸਲ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹਾਂ ਗੋਰੀ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਸਿਆਣੀ ਜੇ ਇਹਨੇ ਆਪਣੇ ਪੈਸੇ ਲੈਣੇ ਹੋਣਗੇ ਤੇ ਮਹਿਤਾਬ ਦੀਨ ਦੇ ਵੱਲ ਆ ਜਾਏਗੀ ਨਹੀਂ ਤੇ ਤੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣਾਈ ਉਹ ਗੋਰੀਏ ਉਹ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਕਿਹਦੇ ਕਹਿਣ ਤੇ ਲੱਗ ਗਈ ਬੇੜਾ ਤਰੀ ਉਹ ਨਾ ਦੇ ਮਗਰ ਜਾਈ ਅੱਜ ਤਿਕਰ ਉਹਦੇ ਮਗਰ ਗਿਆ ਬੰਦਾ ਵਾਪਸ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਚ ਬਲਕਿ ਅੱਜ ਪਿੰਡੋਂ ਕੱਢ ਸਕਣਾ ਸਾਂ ਉਹ ਪਰ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਾਂ ਮੈਨੂੰ ਬੇਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੱਭਣ ਡਿਆ ਅੱਜ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਇੱਥੇ ਖਲੋਈ ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੇੜਾ ਕੱਢ ਕੇ ਤੇ ਹੁਣੇ ਆਇਆ ਰਫਤਾ ਰਫਤਾ ਤੇਰਾ ਬੇੜਾ ਗਰਕ ਹੋਵੇ ਮੈਨੂੰ ਜਰਾ ਫਿਰ ਲਾ ਕੇ ਆ ਲੈਂਦੇ ਔਰ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਉਹ ਅਸ਼ਰ ਕਰਾਂਗਾ ਉਹ ਅਸ਼ਰ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿ ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਯਾਦ ਰੱਖੇ ਨਾ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਖਲੀਫਾ ਜੀ ਤੇਰੀ ਮੌਤ ਆਈ ਹੈ ਮੇਰੇ ਹੱਥੋਂ ਕਿਆ ਖਲੀਫਾ ਜੇ ਕੱਚਾ ਭਟੂਰਾ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਛੱਡ ਫਲੂਟੇ ਦੀ ਔਲਾਦ ਨੂੰ ਉਧਰ ਵੇਖ ਚੌਧਰੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੁਣ ਦੀ ਪਹਿਲ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਮਲਕ ਦਿੰਨੀ ਐ ਦਲਕ ਦਿੰਨੀ ਨਾਲ ਦੇ ਪਿੰਡ ਦਾ ਬੇਲੀ ਫੈਂਟੀ ਨਾਲ ਨਾ ਲਾਉਂਦਾ ਤੇ ਚੌਧਰੀ ਰਾਹ ਗੈਰਤ ਕੋਈ ਨੀ ਸੀ ਖਾਣੀ ਉਹ ਕਿੰਗੜ ਅੰਗੀਠੀ ਇੱਧਰ ਲਿਆ ਵਾਹ ਬੇਲੀ ਬਲਕਿ ਬੇਲੀ ਰਾਮਾ ਕਿਆ ਬਣਾਏ ਸੁੱਥਣ ਦਾ ਪਜਾਮਾ ਚੁੱਕ ਮਿਲਕ ਦਿੰਨੀ ਤੂੰ ਬੜਾ ਬੇਲੀ ਦਾ ਨਾਂ ਲੈਣਾ ਪਸਲੀ ਅੰਦਰ ਪਾ ਦੂੰਗਾ ਪਸਲੀ ਅੰਦਰ ਪਾਉਂਦੇ ਰਿਹਾ ਕਰੋ ਕਿੱਡਾ ਸ਼ੌਂਕ ਹੈ ਸੀਨੇ ਦੇ ਲਾਉਣ ਦਾ ਮਰ ਜਾਏ ਮਲਕ ਦਿੰਨੀ ਵੀ ਕਹੋ ਆਪਣੀ ਔਕਾਤ ਹੀ ਭੁੱਲਦਾ ਜਾਂਦਾ ਓਏ ਤੂੰ ਤੇ ਪਛਾਣ ਲਈਏ ਨਾ ਆਪਣੀ ਔਕਾਤ ਤੂੰ ਇਹ ਬੜਾ ਨਾਂ ਲੈਣਾ ਉਹਨਾਂ ਉਹਦਾ ਸੱਚ ਆਖੇ ਚੌਧਰੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਸਿਰਫ ਬੇਲੀ ਕਹਿੰਦਾ ਨਾ ਇਹ ਨਾਲ ਅਲਬੇਲੀ ਵੀ ਕਹਿੰਦਾ ਹਾਂ ਅਲਬੇਲੀ ਵੀ ਕਹਿੰਦਾ ਔਰ ਜੇ ਹੁਣ ਇਹਨੇ ਬੇਲੀ ਦਾ ਨਾਂ ਲਿਆ ਨਾ ਤੇ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਅੱਲਾ ਬੇਲੀ ਵੀ ਕਰ ਦਿਆਂ ਮਾਰਨਾ ਕਿਉਂ ਚੌਧਰੀ ਜੇ ਗੈਰਤ ਖਾ ਹੀ ਲਈ ਤੇ ਸਵਾਦ ਤੇ ਤਾਂ ਹੈ ਨਾ ਬੇਲਾ ਹੀ ਘੱਟ ਤਿਆਰ ਹੈ ਤੇ ਤੇਰੇ ਹੱਥ ਤਿਆਰ ਹੋਣ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਦੋਵੇਂ ਹੱਥ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਤਿਆਰ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿ ਬੇਲੀ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਗਿਆ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਪਤਲੀਆਂ ਅੰਦਰ ਪਾ ਦੇਣਾ ਬੇਬੇ ਨੀ ਮਸਾਲਾ ਕੋੜੇ ਦਾ ਕੋੜੇ ਕੋੜੀ ਜੋੜੇ ਦਾ ਮਕਰੋੜੇ ਦਾ ਮਕਰੋੜੇ ਦਾ ਮਕਰੋੜੇ ਦਾ ਓ ਕੀਏ ਤੂੰ ਕਾਪੜਾ ਕੇ ਲਈ ਆ ਮੰਮੀ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਦੁੰਬਈ ਮਨੂਰ ਹੁੰਦਾ ਬੇਬੇ ਪਰ ਕੁਝ ਬੜੀ ਬਤੀ ਸ਼ਾਹੀ ਹਾਏ ਹਾਏ ਮੁਸਾਫ ਦੀ ਨਾ ਐ ਮੇਰੀ ਬੇਬੇ ਹੈ ਬੇਬੇ ਕਾਲੋ ਮਾਂ ਕਾਲੀ ਤੇ ਧੀ ਗੋਰੀ ਗੋਰੀ ਤੇ ਕਾਲੀ ਬਨਵਾਈਟ ਬਲੈਕ ਐਂਡ ਵਾਈਟ ਤੇ ਲੈਫਟ ਰਾਈਟ ਲੈਫਟ ਰਾਈਟ ਸੁਣਿਆ ਬੇਬੇ ਨੀ ਇਹ ਤੇ ਗੱਲਾਂ ਵੀ ਤੇਰੇ ਪਿਓ ਵਾਂਗੂ ਕਰਦਾ ਏ ਉਹ ਵੀ ਅੰਗਰੇਜ਼ਾਂ ਦੇ ਘੋੜਿਆਂ ਦਾ ਮਸਾਲਾ ਬਣਾ ਬਣਾ ਕੇ ਨਾ ਤੇ ਕੱਚਾ ਭੁੰਨਾ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ ਕਮਲੀ ਦਾ ਪਿਓ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਕਿ ਤੂੰ ਸਾਡੇ ਕਾਲ ਚ ਰਹੋ
ਰਹਿ ਪੈਣਾ ਸੀ ਮਹਿਤਾਬ ਦੀ ਨਾ। ਅੜਿਆ ਵੇਖੇ ਨਾ ਇਸ ਪਿੰਡ ਵਿੱਚ ਰੌਣਕ ਤੇ ਲੱਗੀ ਰਹਿੰਦੀ ਨਾ। ਪਰ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਪਸੰਦ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਨਹੀਂ ਬੇਬੇ, ਇਹਨੂੰ ਤੇ ਇਹ ਕਾਰ ਪਸੰਦ ਜੇ ਤੇ ਇਹ ਕਾਰ ਕਿਰਾਏ ਤੇ ਨਾ ਲਵੇ, ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਤਾਂ ਰਹਿ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ। ਲੈ ਨਾ ਨਾ, ਅਸੀਂ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਰਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ। ਉਹ ਵੱਖਰੇ ਰਹਿਣਾ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਕਮਲੀ ਦੇ ਘਰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਰਹਿ ਸਕਦੇ। ਤੂੰ ਕੰਮ ਕੀ ਕਰਨਾ ਮਹਿਤਾਬ ਜੀ ਦਾ? ਤੁਹਾਡੇ ਨੋਟ ਸੁਣ, ਇੰਨੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਰੁਪਈਏ ਕੁਆਰੀ ਕੁੜੀ ਦੇ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਫਲਾਈ ਦੇ ਹੁੰਦੇ। ਮੇਰੀ ਨਸੀਹਤ ਯਾਦ ਰੱਖੀ ਕਾਲੋ ਬੇਗਮੇ। ਤੈਨੂੰ ਕੁਛ ਸ਼ੱਕ ਪਿਆ ਮਹਿਤਾਬ ਜੀ ਦਾ? ਸ਼ੱਕ ਨੀ, ਛੱਡ। ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਤੇ ਦੱਸ ਕਿ ਗੋਰੀ ਤੇਰੀ ਆਪਣੀ ਧੀ ਏ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਦੀ? ਉਤਰੀ ਕਿਉਂ ਨੂੰ ਕਾਣੀ ਫਿਰ ਹੈ? ਪਰ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਮਨਾਨ ਕੀ ਦਿਆ ਮਹਿਤਾਬ ਦੀ ਨਾ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਤੇ ਫੇਰ ਕਵੇਂਗੀ ਚੁਗਲੀ ਕਰਦਾ। ਅਸਾਂ ਤਾਂ ਤੈਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਇਸ ਘਰ 'ਚ ਡੇਰਾ ਲਾਇਆ ਸੀ। ਉਹ ਨਾ ਹੋਵੇ ਕਿ ਤੇਰੀ ਧੀ ਸਾਡਾ ਧਰਮੀ ਮਾਨ ਹੀ ਨਾ ਕਾਇਮ ਰਹਿਣ ਦੇਵੇ। ਤੇਰਾ ਟੱਕ ਨਾ ਰਹੇ ਨਾ ਮੁਰਾਦੇ। ਆਉਂਦੀ ਏ ਤੇ ਗੱਲ ਕਰ ਲੈ, ਮੈਂ ਚੱਲਦਾ ਵਾਂ। ਨਾਲ ਦੇ ਪਿੰਡ ਦਾ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਕਸਰ ਕਰਾਉਣਾ ਹੈ ਤੇ ਟਾਈਮ ਹੋ ਗਿਆ। ਅੱਛਾ ਤੇ ਜਾ ਤੂੰ, ਤੇਰਾ ਡੇਰਾ ਅਗਰ ਤੇਰਾ ਟੱਕ ਨਾ ਰਹੇ ਉਹ ਲੈ ਤੂੰ। ਹੈ ਨਹੀਂ ਬੇਬੇ, ਅੱਜ ਪਕਾਇਆ ਕੁਝ ਨਹੀਂ। ਤੇਰੇ ਮੱਥੇ ਦੇ ਵੱਟ ਵੇਖ ਕੇ ਘੋੜੇ ਮੈਂ ਕੀ ਪਕਾਇਆ? ਖਬਰੇ ਮੈਂ ਕੀ ਪਕਾਇਆ ਲਿਆ? ਖਬਰੇ ਕੀ ਦੀ ਇੱਕ ਪਲੇਟ? ਜੀ ਕਰਦਾ ਤਾਂ ਪਲੇਟ ਚੁੱਪ ਤੇ ਤਾਲੀ ਚ ਮਾਰਾ। ਹੋਸ਼ ਕਰ ਬੇਬੇ, ਮੈਂ ਹੁਣ ਦੁੱਧ ਪੀਂਦੀ ਕਾਫੀ ਨਹੀਂ, ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਤੇਰੀ ਨੀਅਤ। ਆ ਹਾਏ ਮਹਿਤਾਬ ਜੀ ਨਾ, ਜੇ ਤੂੰ ਨਾ ਆਉਣਾ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਸਰਾ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ? ਕਰਕਾ ਪੇਸੀ ਨਹੀਂ ਘੱਟ ਹੈ। ਹਾਰ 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 ਹਾਰ। ਏ ਬੇਬੇ ਸੱਚੀਏ, ਇਹਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਤਿਆਰ ਰਫਤਾ ਰਫਤਾ ਓ ਬੇਬੇ ਸੱਚੀਏ, ਓਏ ਵਾਲ ਵਾਲ ਬੱਚੀਏ, ਆਹਦਰ ਨੱਚੀਏ ਇੱਧਰ ਆ ਜਬਨੇ ਤੇ ਗਰਕ ਜਾਣਿਆ। ਜੇ ਕਿਸੇ ਸੁਣ ਲਿਆ ਤੂੰ ਬੇਲੀ ਦੇ ਪਿੰਡੋਂ ਆਇਆ ਤੇ ਮਾਰਿਆ ਜਾਏਗਾ। ਲੈ ਮਾਰਿਆ ਜਾਏਗਾ? ਉਹ ਤੂੰ ਤੇ ਇੰਜ ਕਹਿਣ ਡੀ ਜਿਵੇਂ ਸਾਡੇ ਪਿੰਡ ਵਾਲੇ ਲਮਕਲ ਮੌਤ ਇੱਥੇ ਰਹਿੰਦਾ। ਉਹ ਤੂੰ ਛੱਡ ਇਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਨੂੰ, ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸ ਕਿ ਮੇਰੇ ਯਾਰ ਬੇਲੀ ਨੂੰ ਤੇ ਇਸ ਪਿੰਡ 'ਚ ਕਿਤੇ ਨੀ ਵੇਖਿਆ ਤੂੰ? ਉਹਦਾ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ, ਪਰ ਵਾਸਤਾ ਹੀ ਰੱਬ ਦਾ ਹੁਣ ਨਿਕਲ ਤੂੰ ਨਿਕਲ ਜਾ। ਸੱਚੀ ਸੱਚ ਕਲਬ ਦੀ ਆ ਗਫੂਰੀ, ਉਹ ਨਿਕਲ ਚੱਲ, ਨਹੀਂ ਤੇ ਪੈ ਜਾਏਗੀ ਪਸੂੜੀ ਰਫਤਾ ਰਫਤਾ। ਠਹਿਰ ਗਿਆ ਜੀ, ਮਾਰਿਆ ਗਿਆ ਗਫੂਰੀ। ਇੱਥੇ ਕਬਰਾਂ ਦਾ ਕੀ ਰੇਟ ਹੈ ਜੀ? ਕੀ ਪਿਆ ਕਹਿੰਦੇ? ਕਹਿੰਦਾ ਤੇ ਕੁਝ ਨਹੀਂ, ਪੁੱਛਿਆ ਵੇ ਤੇ ਪੁੱਛਿਆ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਵੇ ਕਿ ਜੇ ਇਸ ਪਿੰਡ 'ਚ ਕਬਰਾਂ ਦਾ ਰੇਟ ਤੇਜ਼ ਹੈ ਤੇ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਮਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੇਰੀ ਮੈਯਤ ਮੇਰੇ ਪਿੰਡ ਪਹੁੰਚਾ ਦੇਣਾ। ਐਵੇਂ ਜੋ ਇਸ ਪਿੰਡ ਦੀ ਨਵਾਕ ਮਿੱਟੀ ਮੇਰੇ ਮੁਰਦੇ ਦਾ ਨਿਸ਼ਚ ਵੀ ਪੁੱਟੇਗੀ ਰਫਤਾ ਰਫਤਾ, ਤੇ ਵੇਖੋ ਨਾ ਕਿਆ ਫਾਇਦਾ। ਫਾਇਦਾ ਤਾਂ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਏਗਾ। ਪਹਿਲੇ ਲੱਸੀ ਪਾਣੀ ਪਿਆਉਂਦੇ ਹੋ? ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਲੜਿਆ ਦੁਸ਼ਮਣਾਂ ਨਾਲ ਸਾ ਮੰਨ ਲਿਆ। ਵਾਹ ਸੱਚੇ ਜਾਵਾਂ ਬੇਲੀ, ਮਲੂਮ ਹੁੰਦਾ ਇੱਥੇ ਵੀ ਕੰਮ ਵਹਾ ਗਏ। ਇਹ ਗੱਲ ਇੱਕ ਗੱਲ ਤੇ ਦੱਸ, ਪੁੱਛੋ ਤੇਰੇ ਯਾਰ ਦੀ ਤਬੀਅਤ ਕੈਸੀ? ਉਹ ਸਾਰਾ ਆਪਣੇ ਤੇ ਗਿਆ ਰਫਤਾ ਰਫਤਾ। ਇਹ ਪੁੱਤਰ ਹੈ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਿਆ? ਕੀ ਗੱਲ ਜੀ? ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਹੋ ਜਾਏ ਤੇ ਫਿਰ ਕੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ? ਤੇ ਫਿਰ ਠਿੱਬੀ ਮਾਰ ਕੇ ਅੱਗੇ ਰੱਖ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਓਏ ਕਮਲੀਏ, ਓਏ ਜੇ ਤੇਰੀ ਥਾਂ ਅਸੀਂ ਹੁੰਦੇ ਨਾ ਤੇ ਹੁਣ ਤੱਕ ਕਈ ਵਾਰੀ ਕੱਚੇ ਘੜੇ ਤੋਂ ਅੱਖ ਬਚਾ ਕੇ ਤੇ ਚਨਾਵ ਪਾਰ ਜਾ ਕੇ ਮਿਲਾਏ ਹੁੰਦੇ। ਜੇ ਮੈਂ ਆਪਦੇ ਪਿੰਡ ਚੱਲੀ ਰਹੀ ਹਾਂ ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਡਰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਫੁੰਟੀ ਨਾ ਲਾ ਦੇਵੇ। ਓਏ ਤੇਰਾ ਭਲਾ ਹੋ ਜਾਏ। ਓਏ ਤੇਰੇ ਵਰਗੀਆਂ ਸੂਰਤਾਂ ਵੇਖ ਕੇ ਤੇ ਉਹੋ ਜਿਹੇ ਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਇੰਨੀ ਹੋਸ਼ ਵੀ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਜਾਂਦੀ ਕਿ ਪਿੱਛੋਂ ਕਤਲ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਆ ਗਏ ਨੇ। ਮੈਂ ਤੇ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਕਣ ਦਾ ਪਤਾ ਹੀ ਨਾ। ਪਤਾ ਹੈ ਪਤਾ, ਅੱਲਾ ਨਾ ਕਰੇ ਮੈਂ ਸਹਿਬਾ ਪਾਈ। ਆਪਣਾ ਵੀ ਵੈਸੇ ਕੋਈ ਖਿਆਲ ਨਹੀਂ ਕਿ ਸਾਡਾ ਯਾਰ ਅਗਵਾਹ ਦਾ ਕੇਸ ਕਰਕੇ ਮਾਰਿਆ ਜਾਏ। ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਇਜਾਜ਼ਤਾਂ ਬਸ਼ਕੋ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਚੱਲ ਕੇ ਆਪਣੇ ਯਾਰ ਬੇਲੀ ਨੂੰ ਮਿਲੀਏ ਰਫਤਾ ਰਫਤਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਉਹਨੂੰ ਕਮੀ ਉਹ ਬਸ ਬਸ ਮੈਂ ਸਭ ਸਮਝ ਗਿਆ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੁਟਿਆਰੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਮੇਰੀ ਯਾਦ ਰੱਖੀ ਕਿ ਬਈ ਮਰਦ ਮਰਦ ਨੂੰ ਔਰਤ ਦਾ ਕਿੱਡਾ ਵੀ ਚੰਗਾ ਸੁਣਿਆ ਦੇਵੇ ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਯਕੀਨ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ। ਤੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਆਪ ਆਵਾਂਗੀ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਦਿਨ ਆਵਾਂਗੀ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਮਿਲੀ। ਜੇ ਕਮਲਿਆ ਜੇ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਮਿਲ ਪਈ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਸੇ ਗੱਲ ਦੀ ਹੋਸ਼ ਹੀ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣੀ। ਹੋਸ਼ ਆ ਜਾਏਗੀ ਰਫਤਾ ਰਫਤਾ। ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ।
तेरा वेखे है जरूर थोड़ा जियानी, मुख तेरा वेखे है जरूर थोड़ा जिया, जिमें मैं दिल च मिलया संदूर थोड़ा जियानी, मुख तेरा वेखे है जरूर थोड़ा जिया। तेरे मुखड़े दी रीस कीती होई है नी चन, तेरे मुखड़े दी रीस कीती होई है नी, गुत जीवे चन ते कमंद पई होई है नी, गुत जीवे चन ते कमंद पई होई है, मेरे वल तक लो हजूर थोड़ा जिया जी, किड्डा चंगा लगदा है हजूर थोड़ा जिया नी, मुख तेरा वेखे है जरूर थोड़ा जिया। नशा तैनू वेख लैके आप डोल जाए नी, नशा तैनू वेख लैके आप डोल जाए नी, ए बेली तेरी अख नाल अख की मिलाए नी, ए बेली तेरी अख नाल अख की मिलाए नी, आ गया सानू भी जरूर थोड़ा जिया नी, माफ करी होवे जे कसूर थोड़ा जिया, तेरा वेखे है जरूर थोड़ा जिया। चल तेरी लाल जई हनेरी नाल मिल दीनी, चल तेरी लाल जई हनेरी नाल मिल दी नी, कली तेरे सावां दी हवाड़ नाल खिल दी नी, कली तेरे सावां दी हवाड़ नाल खिल दी, दिल सानू कीता मजबूर थोड़ा जिया नी, हुण नहीं रहना सा दूर थोड़ा जिया नी, मुख तेरा वेखे है जरूर थोड़ा जिया, जिमें मैं दे विच मिलया संदूर थोड़ा जिया नी, मुख तेरा वेखे है जरूर थोड़ा जिया। ये तो ख्याल ही आई है बिलो रब, इस ख्याल में मैं अपनी जिंदगी की सब तो वही सोच समझांगा, ये ख्वाब है रब करे सुखने तो मेरी अख न खुले। मैं ख्वाब के ख्याल थी, मैं आज तो नहीं आई, यकीन नहीं आ जी, यकीन नहीं आता तो और ना देख, तो जो फिर भी नहीं आना तो फिर मैंने हार गया तो देख पहले यकीन आया कि रही ना लाल चौधरी जी हुक्का पियो, हुक्के की तलब ही नहीं तो जरूर पींदे, फिर तुम चुप करके क्यों बैठे हो, माफ करना तंबली का रिश्ता लैन आए हो, अफसोस कर मेरा चौधरी अंदर चुगरानी नाल कोई सलाह मशवरा कर रहा है, इन्ना चिर होया बाहर ही नहीं आया, चुगरानी उसे तो बहुत हो रहा है, अंदर चौधरी साहब साढ़े किसी पिंड के बंदे सलाह कर दे, साडे पिंड के बंदे नाल ओ मैं क्या खुदा बख्शा, ये साडे पिंड का बंदा केड़ा आ गया, मैं दसना जनाब वो जरा हर तीजी गल ना कहंदा है जे गल कीती ते कहोगे चुगली करदा, ओए समझ गया भाई, ओ मैं क्या खुदा बख्शा मारे गए, ओए साडे पिंड ते ओ जुतियां खा के निकले आया है, साडे हक किसे बोलन लगा है, असा जिन्ना बोलना सी बोलिया चौधरी, हूं तुम अपना पुजदा कर लो, वैसे जाने गल मेरी सुन लो, मुंडा बड़ा भरोसा का मिले होया, उन्हें जरूर कुड़ी का ब्याना फड़ लिया होना, पर तुम इतने क्यों हो, कुछ नहीं गल समझ में आ रही है, आप बार मैं तेरे सामने उन्होंने जवाब दिया, ना जी ना असि तो कल पिछे गल करने वाले बंदे हाँ, सानू उन्होंने सामने क्यों ले जाते हो, चंगा फिर कन इधर ही रखी, सुनी मैं उन्होंने जवाब किमें देना, पाका पिया बैठे हुए, मिया तू गल जी करनी है ना वो कर,
ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾਣਦੇ ਆ ਤੂੰ ਅੱਗੋਂ ਗੱਲ ਕਰ। ਸੱਚੀ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਭਾਈ ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਕਹਿਣਾ ਉਹਨੇ ਕੀ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਉਸ ਚੋਂ ਕੁਝ ਆਖਿਆ ਹੋਣਾ ਤੂੰ ਅੱਗੋਂ ਗੱਲ ਹੀ ਨਾ ਕਰ ਚੌਧਰੀ ਚੱਲ ਖੁਦਾ ਬਖਸ਼ਾ ਚੱਲੀਏ ਗੱਲ ਤਾਂ ਸੁਣੋ ਬੈਠੋ ਨਾਲ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਤੂੰ ਭੌੜੀ ਨਾਲੋਂ ਚੰਗਾ ਵਰ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਚ ਫਿਰੇਗਾ ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਆਪਣੀ ਕਮਲੀ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣਾ ਜੀ ਆਹੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੈਠੋ ਮੂੰਹ ਮਿੱਠਾ ਕਰੋ ਤੇ ਵਿਆਹ ਦਾ ਦਿਨ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੁਣ ਬਚ ਗਿਆ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਹੱਥੋਂ ਮੈਨੂੰ ਚੰਗਾ ਆਖ ਕੇ ਆਪਣਾ ਹੀ ਬੇੜਾ ਗਰਕ ਕੀਤਾ ਹੀ ਦੁਨੀਆ ਜਾਣਦੀ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਬੱਕਿਆ ਵੇਲੇ ਫਿਰ ਤਿਆਰ ਹੋ ਜਾਣਗੀਆਂ ਨਾ ਕਰਵਾਓ ਨਾ ਚੌਧਰੀ ਹੱਥ ਲਾ ਦੇ ਪਤਾ ਹੀ ਨਾ ਤੂੰ ਕਮਲੀ ਦੇ ਰਿਸ਼ਤੇ ਤੋਂ ਇਨਕਾਰ ਕਰਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸਾਂ ਤੇ ਅਸੀਂ ਜੰਜ ਸੱਦ ਲਈ ਉਹ ਜਾਣਦੇ ਚੌਧਰੀ ਤੈਨੂੰ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਹੌਸਲਾ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਜੇ ਤੂੰ ਕਵੇਂ ਤੇ ਜੰਜ ਇੱਥੇ ਆਵੇ ਪਰ ਡੋਲੀ ਨਾ ਜਾਵੇ ਲੈ ਬਈ ਜੇ ਪਿਓ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਇਹਨਾਂ ਤੇ ਕਰਕੇ ਵਹਾ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਤੇਰੇ ਗੋਡਿਆਂ ਨੂੰ ਹੱਥ ਲਾ ਦੇਵਾਂਗੇ ਓਏ ਕਮਲਿਆ ਜੱਟਾ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਵਾਂ ਕਿ ਤੂੰ ਹੁਣ ਵੀ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਮੰਨ ਲੈ ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਪਿੰਡੋਂ ਕੱਢ ਦਿਓ ਨਹੀਂ ਤੇ ਇੱਥੇ ਜੋ ਕੁਝ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਸਕੋ ਓਏ ਚੋਰ ਖੋਰਾ ਅਸੀਂ ਸੋਚ ਲਿਆ ਤੇ ਸਮਝ ਲਿਆ ਸਾਡੇ ਪਿੰਡ ਤੇਰੀ ਦਾਲ ਨਹੀਂ ਉਗਲਣੀ ਤੂੰ ਆਪੇ ਸੂਟ ਲਾ ਜਾਣੀ ਹੈ ਚਾਹ ਜੋ ਤੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ ਕਰ ਅੱਛਾ ਫਿਰ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਚਾਹ ਚੌਧਰੀ ਬੇਲੀ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਹੋ ਤੇ ਪਿੰਡ ਸੁਣਿਆ ਕਮਲੀ ਦੀ ਜੰਜ ਵੀ ਆ ਗਈ ਹੋਈ ਹੈ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਉੱਥੇ ਜੰਜ ਚੋਂ ਇੱਕ ਜਾਂਜੀ ਦੀ ਇੱਥੇ ਉਡੀਕ ਕੇ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਆਉਂਦਾ ਹੀ ਹੋਣਾ ਤੂੰ ਚੱਲ ਹਾਂ ਅੱਛਾ ਜੀ ਹੋਏ ਚੁੱਪ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਜਾਂਜੀ ਤੇਰੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਆਈ ਏ ਆਸਾਂ ਰੋਟੀ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਹੀ ਖਾਣੀ ਅਜੇ ਵੀ ਵੇਲਾ ਜੇ ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਵਿਆਹ ਚ ਨਾ ਬਿਠਾਓ
ਤੁਸੀਂ ਗੈਰਤਾਂ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਹੋ ਤੇ ਉਹ ਬੜੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਤੇ ਕਵੋਗੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕਰ ਉਹ ਮੀਆਂ ਜੋ ਤੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਆਏ ਕਰ ਪਰ ਰੋਟੀ ਅਸੀਂ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਹੀ ਖਾਣੀ ਹੈ ਬਹਿ ਜਾ ਚੱਲ ਬੈਠ ਜਾ ਹੁਣ ਉਹ ਚੰਗਾ ਫਿਰ ਮੈਂ ਬਹਿ ਜਾਂਦਾ ਵਾਂ ਚੱਲ ਫਿਰ ਬਹਿ ਵੀ ਜਾ ਨਾ ਉਹ ਬਹਿ ਗਿਆ ਬਾਈ ਮੁਕਾਬਲੇ ਵਾਸਤੇ ਤੇ ਗਰਮ ਚੌਲ ਖਾਣੇ ਮੇਰੇ ਵਰਗੇ ਸ਼ੇਰ ਦਿਲ ਦਾ ਕੰਮ ਮੈਂ ਮਲਕ ਦਿੰਨੀ ਰਸਤਾ ਰਸਤਾ ਪੁੱਤਰ ਓਏ ਚੌਲ ਕੱਲ ਮੁਕਾਬਲਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਲੈ ਸ਼ੁਰੂ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਖੈਰ ਨਾਲ ਕੀ ਹੋਇਆ ਜੇ ਯਾਰ ਘਰ ਬਿਮਾਰ ਮਾਂ ਛੱਡ ਆਇਆ ਤਾਂ ਅੱਛਾ ਤੇ ਚੰਗਾ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਮਾਂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰੋ ਤੇ ਨਾਲੇ ਸਾਡਿਆਂ ਨੂੰ ਵੇਖੋ ਅਸੀਂ ਚੌਲ ਖਾਂਦੇ ਹਾਂ ਆ ਵੇਖੋ ਜਰਾ ਇੱਧਰ ਬਿਸਮਿਲਲਾਹ ਇਹ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਕਿਉਂ ਰੋਂਦੇ ਹੋ ਮਲਕ ਦਿੰਨੀ ਯਾਰ ਉਹ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਬਿਮਾਰ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦੇ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਵਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਕਰੋ ਜਿੱਤੋ ਫਿਰ ਕੁੜੀ ਦਾ ਡੋਲਾ ਲੈ ਕੇ ਜਾਓ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਐਸੀ ਬੜੀ ਦੂਰ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਮਤਾਬ ਦੀ ਨਾ ਸਾਨੂੰ ਰੋਟੀ ਉਦੋਂ ਖਾਣੀ ਹੈ ਇਸ ਗੱਲ ਮੁੱਲ ਪਾਵਾਂਗੇ ਫਿਰ ਮੁੱਲ ਪਾਵਾਂਗੇ ਓਏ ਜੱਟ ਏ ਕੇ ਮੰਗਤਾ ਇਹਦੇ ਨਾਲੋਂ ਤੇ ਝੋਲੀ ਖਿਲਾਰ ਕੇ ਨਾ ਤੇ ਕੁੜੀ ਦੀ ਖੈਰਾਤ ਮੰਗ ਲੈ ਓਏ ਮੈਂ ਜੱਟ ਹਾਂ ਸੁਣਿਆ ਹੀ ਤੇ ਉਹ ਵੀ ਨੰਬਰੀ ਤੇ ਮੈਂ ਚੱਲਿਆ ਫਿਰ ਉਹ ਨੰਬਰੀ ਤਰੀਕ ਹੋ ਕੇ ਮਿਹਣਾ ਪਿਆ ਮਾਰਨਾ ਯਾਦ ਰੱਖ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਤਗੜਾ ਜੱਟ ਹਾਂ ਭਾਵੇਂ ਮੇਰਾ ਸਿਰੇ ਵਾਲਾ ਮਾਰਿਆ ਜਾਏ ਪਰ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਮੇਰਾ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਜ਼ਰੂਰ ਹੋਵੇਗਾ ਹੁਣ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਆ ਲਓ ਅਸੀਂ ਮੁਕਾਬਲਾ ਜੋ ਤੇਰੇ ਪਿੰਡ ਵਾਲੇ ਸਾਨੂੰ ਜਿੱਤ ਕੇ ਵਹਾਣਗੇ ਇਹ ਕਮਜ਼ੋਰ ਤੇ ਬੁਝਦਿਲ ਆਖਿਆ ਅਸੀਂ ਵੀ ਜੋ ਇਹ ਤੇ ਸੋਚੋ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਧੀ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਹਾਰ ਮੰਨ ਲਈ ਓਏ ਅਸਾਂ ਹਾਰਿਆ ਆ ਦੀ ਕੁੜੀ ਨਹੀਂ ਨਜਾਣੀ ਚਲੋ ਹੈ ਚੱਲੀਏ ਆ ਸੁਣੋ ਤੇ ਸਹੀ ਮੈਂ ਤੇ ਕਮਲੀ ਦਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਕਰਕੇ ਦੋਵਾਂ ਪਿੰਡਾਂ ਦੀ ਦੁਸ਼ਮਣੀ ਨੂੰ ਦੋਸਤੀ 'ਚ ਬਦਲ ਦਿੱਤਾ ਪਾਗਲ ਨਾ ਬਣੋ ਠੰਡੇ ਦਿਲ ਨਾਲ ਸੋਚੋ ਤੇ ਬਹਿ ਜਾਓ ਹੁਣ ਤੇ ਤਾਂ ਹੀ ਬਵਾਂਗੇ ਜੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਦੀ ਹਾਂ ਕਰੇਗਾ ਨਹੀਂ ਤੇ ਅਸੀਂ ਚੱਲੇ ਹਾਂ ਤੇ ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬੀ ਧੁਮਾਂ ਪੈ ਜਾਣਗੀਆਂ ਰੰਗੋਲੀ ਨਹੀਂ ਲਿਆਦੀ ਚਾਚਾ ਇੰਨਾ ਨੀਵਾਂ ਤੇ ਨਾ ਹੋ ਕੇ ਸਾਡੇ ਸਿਰੋਂ ਦੇ ਪੈਰ ਰੱਖ ਕੇ ਲੰਘ ਜਾਣ ਤੂੰ ਖੁਦਾ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਮੂੰਹ ਤੋੜ ਦੇ ਤੇ ਕਹਿ ਦੇ ਮੁਕਾਬਲਾ ਹੋਵੇਗਾ ਚੰਗਾ ਲਓ ਬਈ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਡਾ ਸਿਰ ਝੁਕਾਉਣਾ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਤੇ ਅਸੀਂ ਸਿਰ ਝੁਕਣ ਲੱਗੇ ਜੀ ਜਾ ਕਪੂਰੀ ਬੇਲੀ ਨੂੰ ਬੁਲਾ ਲਿਆ ਅੜਿਆ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਕਿ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਇੱਥੇ ਉਡੀਕਦਾ ਆਏਗਾ ਤੇ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਵੀ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਤੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਆਵੇਂਗੀ ਤੇਰੇ ਆਉਣ ਦੀ ਆਸ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਖੁਦਗਰਜ਼ ਵੀ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਨਹੀਂ ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਤੇ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਬੀਨੋ ਪਿੰਡ 'ਚ ਕਿਸੇ ਧੀ ਭੈਣ ਦਾ ਵਿਆਹ ਹੋਵੇ ਉਹਦੀ ਡੋਲੀ ਨੂੰ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਮੋਢਾ ਮੈਂ ਆ ਕਸੂਰੀ ਉਹ ਮੈਂ ਆ ਗਿਆ ਰਸਤਾ ਰਸਤਾ ਨਹੀਂ ਬਲਕਿ ਛੂਟ ਲਾ ਕੇ ਨਾਸਤਾ ਨਾਸਤਾ ਤੇ ਖਬਰ ਆਵੇ ਕਿ ਪਿੰਡ 'ਚ ਕੱਖ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ ਕੀ ਪਿਆ ਭੱਕ ਰਿਹਾ ਸਾਫ਼ ਸਾਫ਼ ਦੱਸ ਯਾਰ ਮੇਰਾ ਸਾਰਾ ਬੀੜ ਹਿਲਾ ਤੇ ਫੜ ਕੇ ਇਧਰ ਆ ਪਰਦੇ ਦੀ ਗੱਲ ਮਲਕ ਜਿੰਨੀ ਕੋਈ ਪਾਣੀ ਚ ਮਿਸ਼ਕ ਸਰਾਣੇ ਰੱਖੋ ਬਈ ਮੁਰਗਿਆਂ ਛੱਟਾ ਲਾਈ ਜਾਓ ਤੇ ਜੂੰਗੀਆਂ ਨੂੰ ਸਾਹਮਣੇ ਲਿਆਈ ਜਾਓ ਮਲਕ ਜਿੰਨੀ ਲੈਣਾ ਲਾਤੀਆਂ ਨੇ ਲਿਆ ਜਿਹੜਾ ਹੋਰ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਬਣ ਰਹੇ ਮੈਂ ਉਹਦੀਆਂ ਪਤਲੀਆਂ ਅੰਦਰ ਪਾ ਦਿਆਂਗਾ ਆ ਗਿਆ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਸ਼ੇਰ ਤੇ ਪਸੁੰਨ ਮੁਕੀ ਦਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਰਫਤਾ ਰਫਤਾ ਇਹ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਅਸੀਂ ਤੇ ਮਿੰਟਾਂ ਦੀ ਹੱਦ ਕਰ ਛੱਡੀ ਏ ਬਸ ਇੱਕੋ ਹੀ ਗੱਲ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਅਸੀਂ ਬੁੱਧਲਾਂ ਦੀ ਧੀ ਨਹੀਂ ਲਿਜਾਣੀ ਹੁਣ ਜੇ ਤੇਰੇ ਪਿੰਡ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਬਹਾਦਰ ਹੈ ਤੇ ਮੇਰੀ ਧੀ ਦੀ ਡੋਲੀ ਵਧਾਓ ਸਕਦੀ ਏ ਨਹੀਂ ਤੇ ਇਹ ਡੋਲੀ ਛੱਡ ਜਾਣ ਇਹ ਜੋ ਕੁਛ ਹੋ ਰਿਹਾ ਤੁਹਾਡੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਹੋ ਰਿਹਾ ਬਜ਼ੁਰਗੋ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਦੱਸਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੂੰਹ ਚੋਂ ਗੱਲ ਨਿਕਲ ਕੇ ਤੇ ਮੈਦਾਨ ਵਿੱਚ ਆ ਗਈ ਏ ਮੈਦਾਨ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਖਲੋਤਾ ਆਵਾਂ ਮੈਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰ ਲੈਣ ਦੇ ਜਵਾਨਾ ਜੇ ਗੱਲ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸਮਝ 'ਚ ਆ ਗਈ ਤੇ ਫਿਰ ਮੈਦਾਨ ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਥ 'ਚ ਹੀ ਰਹੇਗਾ ਤੇ ਜੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਲਾਸ਼ ਕਬੂਲ ਕੀਤੀ
ते फिर मैं तेनु इस मैदान खलोता नहीं रहन दियांगा। चाचा गल छेती मुकाओ, मेरा पिंडा मैं फड़कदा। जा जवाना, जे साडे पिंड दा बंदा कोई मारिया भी गया ते असी रब दी सौ खा के कहने आ तेरे ते केस नहीं करांगे। लो भी मेरे पिंड वालियो, जे मैं मारिया भी जावा ते तुसी इहनां नूं मेरा खून माफ कर देना। तू जिउंदा रहवे पुत्रा, जिस तरह तू कहना असी उस तरह करांगे। ओए अतरा, मैं तेनू दसा मैनू की मंजूर है। ओए बड़िया बड़का मारना। क्यों भी कोई होर भी है। ओ ठहर जा बेली, ओ जरा मोरवा छट्टा तो लग लें रफ्तार रफ्तार। हाडी छुट्टी बई बल्कि तिन्नी जा मौला बचाने। लै बई खुदा बख्शा, तेनू ते हुण तू ए कोई समझा। क्यों पुत्र ओए, हुण साडी हाजत दा फैसला तेरे हाथ च, ते फिर मैं अपने पिंड दी इज्जत दा सेरा बनांगा। अब्बा इस पिंड दे जवाई दा सेरा आ पिया। ओए इधर आ, दुश्मनां ने पिंड दे असर ना, तेरा मन का मैं बनना है। ओए तू सामने ना आ बौली, तेरे को असा हार मान लैनी है। ओए कमलिया, तेरे नाल ते असी अपनी भैन विद्या करनी है। क्यों चाचा? ओए इहदा भुलेखा कट दे बौली, असा मैदान जितना है, डोली नहीं लिजाड़ी। ओए असा तेरे नाल नहीं लड़ना ही बौली, भावे तू सानू जानो मार सुट। साडे कोलो कमली भैन दे वैण नहीं सुने जाने। ओए भैन दा बहाना पा के अपनी जान बचाना चाहना बुजला। हला जे गल है तो फिर झगड़ा हो जा। बच मेरा पुत्रा, खुदा बख्शा बैठ ना पाई, चुप पुत्र की लाश से चलिए। पर मैं इन्हू नहीं छड़ना। ओ नहीं है, ओ ना मारी ऐसा खून माफ किया है। हट जा परे। अपने बहादुर पुत्र की लाश लै चले। मानिए तेरा जी साडा चुकाया होया सी, निशाने ते बैठा है, तो फिर मां ती नूं पट्टी बजी होनी होनी चाहिए। कोई ते पैर की आदत है। तू क्यों फिक्र कर रही है, मैं ओदी हवा नूं ही पता नहीं लगन दियांगा। लै मैं चलिया, इको ही पहली आदत है। कोई कदर नहीं, तेरी मां बार मेरे को नोट मंग रही थी। हूं तू ही दस कि मैं खोए की बर्फी छड़ के गुड़ का मुरूंगा किस तरह खरीद सकता वा। है जा मुताब दीना, जो गल तू नहीं ना कर सकता मैं खुद करनी है जाके। इको ही तो पहली आदत है, वक्त तो पहले किसी का कुंडा खड़का देने तो लोग कहते ने चुगली करता। बेबे
बेबे तू मैनू ए दस के चाहनी की है? जो तू चाहनी है ओ मैं हरगिज नहीं चाहती। पर याद रख ओ नोट इस कार विच मेरी वजह नाल ले आया है। चल नी निक्की जिनी कुड़ी ते लै परांदा टुरी नी ओने नोट मैनू देख के कटे है। पर ओ उतरा गल्ला ते मेरे नाल भी बढ़िया सोनिया करदा है। गल्ला जे गल्ला ते गल आई है ते करदा मेरे नाल भी वाह है। बेबे जरा ऐ सोच कि ओ साडे दोवां दे सिर परवान ते इस कार नहीं आया। गल तो कुछ सोचने वाली है पर सानू सोचने की लोड़ है। चल चल अंदर जाके पूछ लेने। चल नी नाज गा थकिया आया कि अंदर ही सो गया। मेरा तो ख्याल है सवेरे ही गल कर लवेंगे। आहो बेबे मेरा भी इसमें ख्याल है। आ तू चल। कोई तारी आदत है जे असा कमली नु पहला वेख्या होता तो फिर बौली कदी ना मरता। फिर तुसी मरदे मलक दिन्नी। चुप ते पसलियां अंदर पा दूंगा। लै मेरी पसलियां को बाहर आई ने पहले अंदर पई हुई ने मलक दिन्नी। तू ए गल ही ना करया कर चौधरी। ए की जाने तेरे राज दियां गल्लां नु। तू मेरे को पूछ लै बावली नु मारी जाना चाहिए सी। कमली ते सजदी तेरे नाल चौधरी। हाय शाबाश लवे तू समझिया सानू। बस कमली ओए उत्ते बड़ी कमली आए ओ ना मरादा क्यों करी निस्तदी पांदियां पाउंदे। चुप क्यों यार असी कमली नु हासिल नहीं कर सकते। मैं कहना कमली नु हासिल ही तुसी कर सकदे हो चौधरी जी। एहो ते मैं कहना कमली नु हासिल कर सकदे हो पर पथलियां अंदर नहीं पा सकदे मलक दिन नहीं। चुप चौधरी दो मिनट इतने रखी ला सारे बंदे उल्टा नजर आने चौधरी जी घर ही हो। घर कह गए कबर समझ कबर असा नहीं सी आख्या कि साडे नाल मथा ना लाओ। अजे भी वेला जे सानू पिंडों कर दियो नहीं तो पछताओ। भाई भावे रहो ते भावे चला जा साडे दी जे कियामत आनी सी ते आ गई है। बाकी तेनू असी इस भी कुछ नहीं कह सकते ते जिंदगी मौत ते मुकद्दर अल्लाह दे हाथ। थोड़ा जा काम उन्हें शैतान शब्द भी आके दिता है। हुण देखना यह हुंदा है कि शैतान भी शैतानी किन्नी के बंदे की मेहरबानी किन्नी के। भाई शैतान नाल ते तेरा जराना है। मैं ते ये जानना जे वह कमली है तो सियाने असी भी कदों हाँ असी शादी करांगे। बकरी लगा चला जा मेरी अखां दे सामने। मैं तेन ये ना क्या हूं मैं तेन कुछ नहीं कहा मैं तेरे टोटे कर दिता निकल जा। कमलिए आप से कमली हो ही सर ना मैनू भी चलिया कर चले। जवान पुत्र डिगता देख फाज गोली क्यों चलाई मेरे सीने क्यों ना मारी पर मेरे से ऐडा वड्डा एहसान क्यों करता। उस बैरी ने मैनु मेरे समीर दिया लानता ली जिंदा छड़ के वादा बदला लिया। ओए तू तो कमली दा आख्या सी ओए ए पीली इत्थे किसा आ गया। मैं कबरां च खलो के झूठ नहीं बोलता चाहुंदी तीन वेख के वापस नहीं जाके पसलियां अंदर पा दिया। अगे जाने की लोड़ है। ओ देख बौली का प्यो नू आ बौली को पहचान वास्ते आ गया। कोई आओ फिर चलिए असं भी यो ही काम करना से जड़ा बुढ़ा करना आ गया। मौत का हथ मेरी जिंदगी तक लिया वाले एक कुंगल क्यों नखेड़ी हुई है।
ਇਹਨੂੰ ਕੁੱਟ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਮੇਰੇ ਜ਼ਮੀਰ ਦੀਆਂ ਲਾਂਤਾਂ ਕੋਲੋਂ ਬਚਾ ਲੈ। ਬੇਜੀ ਨਹੀਂ ਮੇਰਾ ਭਾਜੀ, ਓਏ ਤੂੰ ਮੋਇਆ ਨਹੀਂ, ਜਿਉਂਦਾ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਦੇ ਅੰਤੇ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਨਾਲੋਂ ਬਹੁਤਾ ਰੋਇਆ ਸੀ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਸਮਝ ਗਿਆ। ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਤੂੰ ਨਹੀਂ ਮਾਰਿਆ, ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਸ਼ਰੀਕਾਂ ਨੇ ਮਰਵਾਇਆ, ਤੇ ਮੇਰੇ ਸ਼ਰੀਕਾਂ ਦਾ ਸਾਥ ਤੂੰ ਨਾ ਦੇਈ, ਮਤਾ ਮੈਨੂੰ ਸੁੱਟੀ ਬੰਦੂਕ ਫੇਰ ਚੁੱਕਣੀ ਪਈ। ਚਾਚਾ, ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਫੇਰ ਜ਼ਿੰਦਾ ਰਹਿਣ ਦੀ ਸ਼ਹਿ ਦੇ ਰਿਹਾ। ਆਹੋ ਪੁੱਤਰ, ਯਾਦ ਰੱਖ, ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਬਹੁਤੀ ਆਖਿਆ ਤੇ ਤੂੰ ਜਿਉਂਦਾ ਮੋਇਆ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਮੋਢਿਆਂ 'ਤੇ ਇੱਥੇ ਆਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਕੀ ਗੱਲ ਹੈ ਨੰਬਰੀ, ਮੈਨੂੰ ਕਿਸ ਲਈ ਬੁਲਾਇਆ ਸੀ? ਓਏ ਮੈਂ ਸੁਣਿਆ ਰਾਤੀ ਇੱਥੇ ਬੇਲੀ ਆਇਆ ਸੀ ਤੇ ਤੂੰ ਉਹਨੂੰ ਜਿਉਂਦਿਆਂ ਛੱਡ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਉਹ ਛੱਡ ਇਸ ਲਈ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਕਿ ਆਮ ਮਰਨ ਲਈ ਆਇਆ ਸੀ, ਤੇ ਉਹਦੇ ਮੂੰਹ ਮਰਨ ਦਾ ਇਹ ਸਮਝਿਆ ਕਿ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਉਹਨੇ ਨਹੀਂ ਮਾਰਿਆ, ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਸ਼ਰੀਕਾਂ ਨੇ ਮਰਵਾਇਆ। ਤੇਰੇ ਸ਼ਰੀਕਾਂ 'ਚ ਅਸੀਂ ਵੀ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ ਚੌਧਰੀ, ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਲੈ ਜਿਹਨੇ ਤੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਮਰਵਾਇਆ ਸੀ। ਰੱਬ ਕਰੇ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਵੀ ਉਹ ਵਕਤ ਆਵੇ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਆਇਆ ਸੀ, ਫਿਰ ਮੈਂ ਦੱਸਾਂਗਾ ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਕੀ ਹੈ। ਹਾਲੀ ਤਾਂ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੇ ਬੂਹੇ ਬੇਲੀ ਵਾਸਤੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਲਈ ਖੋਲ ਦਿੱਤੇ ਨੇ। ਰੋੜਾ ਬਣੇਗਾ, ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਪੈਰ ਦੀ ਠੋਕਰ ਨਾਲ ਹਟਾ ਦਾਂਗੀ। ਭਾਵੇਂ ਰੋੜਾ ਕਿਸੇ ਦੇ ਸੀਨੇ ਤੇ ਹੀ ਵੱਜ ਜਾ, ਉਹ ਬਹਿ ਜਾ, ਐਡਾ ਗੁੱਸਾ ਨਹੀਂ ਕਰੀਦਾ। ਆਹੋ, ਸੀਨੇ ਤੇ ਮਾਰ ਕੇ ਬਹਿ ਜਾ, ਇਹਦੇ ਬਾਅਦ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲ ਕੇ ਬੈਠਣ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਚੁਗਲ ਖੋਰ ਨਾ ਆਖਿਆ ਜੇ। ਕੋਈ ਤੇ ਭੈੜੀ ਆਦਤ ਹੈ, ਮੈਂ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਆਦਤ ਬਦਲ ਦਾਂਗੀ ਬੇਲੀ। ਆਪ ਨਰਮ ਹੋ ਜਾਈਏ ਨਾ ਤੇ ਲੋਕ ਚੰਗੀ ਭਲੀ ਮੁਟਿਆਰ ਨੂੰ ਕਮਲੀ ਬਣਾ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। ਵੈਸੇ ਸੋਚ ਲੈ ਬੀਨੂ,
तू तो यह गल जुबानी कलामी करनी है ना तो सानू यह हथी करनी पै जानी नहाड़िया हथा ने गल करने वाले डोली लैन आते ने सेहरिया वाले की लाश लैके जाते ने डर गई है ना पर एक गल याद रखी बीनो कि मैं वो रांझा नहीं है जिदी हीर डोली चढ़ गई थी आप खलो के गाँव लग पाया डोली चढ़दिया मारिया हीर चीका तो चीका अपनिया निकल गई सस असी प्यार किया तो तन नभा के विखा देंगे कोई शक नहीं कि तू बड़ी अच्छी तरह निभावेगा जवाना पर कमली के रिश्ते की गल हूं मेरे हाथ वास मैं हूं पूछ के दस सकता फिर पूछन लगे गल मेरे लिए भी कह दी चाचा ओए मैं उन्होंने हक मैरिज जमीन जायदाद अपनी जिंदगी तक ले देने तैयार बड़ी सोहनी गल ये को वही तसली धियां वाले वास्ते होर की हो सकती मैं तेरी सारी गल समझ गया डोगरा अज शाम तक तेन जवाब अपर जाएगा फिर मैं तसली रखा ना चाचा जवाब हाँ ची आएगा भाई यकीन से मैनू ये हो अगे अगर जो कुछ मंजूर हो रानी इस तरह चुप चुप कि देर बैठी रहेगी इंसान कुछ सोचता है रब न कुछ होर ही मंजूर होंगे मैं रब न गिला तो नहीं किया बाबला मैं तूने आस ला के बैठी हुई उस दिन काली च मौत अपना अद्धा काम करके फिर गई पूरा काम करन किस लिए आवेगी फिर वो आन तक एक फैसला आता नहीं जीता है तीन जानी अभी तेरी डोरी उस पे तोड़ना चाहने पिछले दिन तू जाना तो उस पिंड कोई बॉली नहीं रहा हूँ मैंने कि घर टोर रहे उस पिंड का एक बड़ा बड़ा जिम्मेदार टोकर है वो देकर उन्हें आख्या है मैं अपनी सारी जमीन जायदाद बल्कि जिंदगी भी लेके देने तैयार फिर अब्बा इस तरह का जमीन जायदाद जिंदगी ना लगवा सिर्फ दो हरफ तू ही लिख दे हूं मेरा जिथे ब्याह करेगा वो मरेगा नहीं रानी ये तू की आस देता है किस तरह हो सकता है नहीं हो सकता बाबला तो फिर मेरे निकाह से निकाह ना कर किसी की गल सुना के मैं तेरी गाली फेर नहीं खाना चाहूंगा समझ लै जेड़ी गल मैं सुनी है जदों खुल दी है तो गल करने वाले पहले कतल हो चुके होंगे पीना लैडी सख्त गल नहीं करी दी चौधरी ओए जवान होके सिर सड़िया सख्त गल्ला करन ते मजबूर कर देंदियां ते बचपन विच ते अपने लाड़ प्यार तो वेल ही नहीं आन देंदियां हुण इहो जी की गल हो गई है जिन्हें तां लाड़ प्यार की हद टप्पण ते मजबूर कर दिता है ते उधर जान लग पई है जिधर जवान ती जिन्नी वारी भी जाए ना ते वेखण वाले मापियां नूं उन्नी वारी बेगैरत आंदे ने इक गल ते दस किधरे तां चुगलखोर ते नहीं मिल गया आके ओए उहदी गल नूं चुगली कहना भी अकलमंदी नहीं ते नाले आंदे ने भी घर अपना संभालीए ते किसे नूं चुगलखोर की कहना होया ते नाले बिल्लों नूं कह दें जे तू हूं उधर गई हो ना ते तेरी कब्र भी बेली दे पिंड ही बनेगी आ भाई गफूरी हुक्म करो जाय साहब तुसा मैं बुलाया सी हां मैं तेरे हाथ डोगर नु दसना करना सी अज बड़ा खुश है चौधरी किधर इन्हें रेत दिया बोरिया ने लैला मोजड़े की कहानी तेरी सुनाती मलिक दिल्ली ओए अज साडी कमली दे घरों सानू ब्याह दा सुनेहा आउण दी उम्मीद ओए असी उन्हें सोचने का स्वाद में चखने हूं तुम्हें गल कर ला नीलिया फिर कह मेरी वारी टप जा मलिक दिन नहीं भाई अज वारी टप जाने की कोई परवाह नहीं किंगड़ा अज ते सच बोलन नु जी करदा अज साडा चौधरी कमला हो गई जवान ए कमला हो गया तू ठीक कर तो मैं बाहर जाके मीटिंग फूका मारना मलिक दिन नहीं ओए की सच्ची गल करनी सही ओए तेरे जा बंदा ते कमली नाल गल नहीं कर सकता ओए ओदे नाल ते कोई साडे जा कमला ही गल कर सकता है ओए गल ते तेरे जा कमला ही कर सकता है पर याद रख गल कर सकता व्याह नहीं कर सकता एक व्याह नहीं कर सकता और मैं व्याह करके विखांगा तेनु ओए कमलिया ओदा व्याह बड़ी ओदी कब्र नु सौरियां दा रस समझ के अज तक सेवा भी करदी पिछली रात बितारे वे साडे पल दी पल लशकारे ने साडे नाल जान करी देखी ओ जाने लावे मल्ला रह जावेगा कल्ला निसा दर्द कान करी पिछली रात दिखारे वे अखों तेरिया
जड़ी गल कर रहे हो नाल प्यो कमली दे दे मैं उसका जवाब लेके आया हूँ रफ्ता रफ्ता क्यों पसलियां मैंने पूछ लो चौधरी जी जे ओदिया पसलियां अंदर पै गई तो मेरी गल ढिडो बार लगी फिरेगी रफ्ता रफ्ता असि जानने सारी गल नाले ओनू जा तू सानू दसना चल जाके मंजीते बह जा बीबी कमली दे नाल कर दी बीबी कमली ने यह जवाब दिता कि मैं किसी को कुछ नहीं लिखवांदी मैं सिर्फ इना लिख दियो कि मेरा विआह हुण जिथे होवेगा ना वो मरेगा नहीं मैं समझ गया कमली ने बहाना बनाया जो मेरे हाथ सीधी तरह ना आई तो मैं खोल कमली खोए हाथ नहीं आनी चौधरी उन्हें प्यार ना मोह प्यार चंगा यार उन्होंने प्यार ना नहीं चिंता का रुपए तो मैं ले आया वहां पर तेन देना नहीं चाहिए क्यों कोई तो पहली आदत है देखे ना एदो तेन मैं रुपए फिलावा उदो तेरी धी आ जाए लड़ाई का मुंड बज गया के ना वे तू रुपए कट जो आ भी गई ना तो मेरे साथ नहीं बोल सकती चंगा चल भाई निकला हाय मेरे मर गई बेमताब दी ना मैं क्या ए की जंतर मंतर कीता है लो जी आ गई मैं नहीं सी आखिया ले भाई गोरिये जे मैं गल कीती ते कहोगे कि चुगली करता है ये नोट जड़े ने मैं आप ही जाके अंदर सामांगा तू अपनी मां नाल निबड़ना सारे नावां दा पता लग जाएगा दौलते मैं क्या गफूर खां जी
मैं क्या गफूर साहब जी मुड़ पाए गफूरी रहने तेरे को भी नहीं मर गया जिनी देर तेरे को हैगी उन्नी देर से इज्जत करा माफ करना गौहर बेगम मैं कुछ हिसाब सोच रहा सा हाँ कोई गल नहीं गफूर साहब जी एदे ची की शक है जदो इंसान को दौलत आ जाए ना ते वो सोचदा ही हुंदा है हाँ ये चीज ही ऐसी है कि किसे चोर को भी चले जाए ना तो अपने आप में चौधरी खुवाना शुरू कर देंदा है रफ्ता रफ्ता एदे ची की शक है ते जरा उठो हाँ मेरे नाल इथे बह जा मैं तेन उतो इस गले लिया मता कोई रकम देख के पिछे लग गया हो हाँ ते मैं सोच रहा सा इन दिनों दे विच मैं पौने 4000 की खरीदी सरसों कदों परसों ते 2000 रुपए की खरीदी खल ओ कदों कल ते पौने 400 रुपये भाड़े ते लग गया ते 187 रुपए 8 आने 6 पाई खर्चा रिका रफ्तर रफ्तर आहो जी बंदे को जो 4 पैसे आ जाए ना ते वो खर्चे जी भरते ही जाते ने खैर नाल हाँ ते ए रकम मैं बैंक दा कढवा के सीधा लगा रहा ते सोच रहा कि शादी का बंदोबस्त जल्द अज जल्द हो जाए ते भरजाई तेरी नूं लै के मैं घर आ जा आहो जी है भरजाई मेरी नूं घर लै आवे है वे मैं तेरी भैन के साको लगी मेरी तेरी ते मोहब्बत है नहीं क्योंकि तू अजकल चुगलखोर ते बहुत रिझी हुई है ते मैं इस गल का फैसला कर लिता है तू नहीं ते होर सही होर नहीं ते फिर होर सही रफ्तार रफ्तार वे आहो 4 पैसे आ गए अखा च चर्बी आ गई हूं तो तेन होर ही सुझनी है ना खबरदार जी चुगल खोर का मेहना दिता ही ओ मेरा पीवा बजाई वाह रे वाह मैं तो सारे नु ही अजमाया होया हूं तो यह देखा कि हां नू हां नी प्यारा हूं गई आ हा हा ओए सदके जावा रफ्तार रफ्तार ओए वाह नी दौलत बेगमे ओए मैं तेरे सदके जावा ओए मैं क्या तू कोल है ना ते आ सब कुछ कोल ते जे तू मुंह मोड़ लवे ते जम्मन वाले भी वल्दियत नहीं लुखाउन देंदे रफ्तार रफ्तार औरत मजाज ही खुदा मर्द हुंदे बेली तू दस तेन की मंजूर है मैं तो फिर एनू ही तेरी भाभी बनावांगा अड़िया इनू भाभी बनाई कमली ना बनाई मैं तेनू कहा है कि अपने पिंड दे 4 वड्डे बंदे भेज के ना ते मेरे प्यो को रिश्ता मांग लवे ठीक है ना गल तो ठीक आ जो उन्हें रिश्ता दे दिता तो फिर तो फिर की फिर इन वोटी बना के अपने पिंड ले आवा कमली एनू क्या विआह ही करे उठे आके मुकाबला ना करन लग पा जी मुकाबले दी की लोड़ है जी उन्होंने मुकाबले लिए आख्या भी ते असी हार मान लांगे जे हार मान लेंगा ते उन्हें डोली नहीं चुकन देनी बेली कमली ये क्या आख गई ओ वहम नहीं करीदा तू वो कर्मा वाला वेला ते आन दे चौधरी लंबरी मैं तेरे घर आके रिश्ता मंगने की पैर इसलिए की है कि मैं ते जान को धी कमली कहा लिया रब करे वो वेला तेरे ते ना आवे ओ गल कर भाई खुदा बख्शा कि अपनी बीनो का रिश्ता बेली लिए मंगन आया भाई ठीक है जिस तरह इन्हें सन अपने घरों खाली नहीं सी ना टोरिया जे मेरी धी आती ना तो मैं भी इन्हू खाली ना टोरदा भाई तू भी कमाल किया तू मेरी धी गैर समझना है बरादरी के बंदे इसे वास्ते ते मिलके बहिंदे ने भी तू मेरी धी की गल की तो मैं तेरे मुंडे का जिक्र किया क्यों जा लिया भाइया माम जी ना तेन मुबारक हो असी तेन मन गए खैर मुबारक अल्लाह खुश रखे जे और जवान मैं तो यह चाहना कि साड़िया वो पुरानी दुश्मनी दियां कंधा इस तरह धियां पुत्रां दे मिलाप नाल टैंदियां जान ते समझो असी गोया कख नहीं ते वटिया लत ओ लै भाई खुदा बख्शा विआह दा दिन फिर तू इच्छा दस चन्नो चौधवी जंज लैन जी आया नू ते सत्के आया नू ये भी कह दे चाचा नंबरी जंज लिया डोली बाद चुकी जाएगी मुकाबला पहला होगा मुकाबला नहीं होगा डोली चोरागी तो तू उदन डोली क्यों नहीं सी चुकन दी जटा जो असा जवान की लाश चुक के लिया असा लाश चुकानी है तू डोली किवें टोर सकना वेखा ओए खुदा बख्शा समझा इनू ये गल्ला किस तरह दी करता है ठीक कहना हूं मैनू समझ आईए
जे उस दिन तुम इना शरीका ना कर दो ते दीवा अज मेरे पुत्र की कबर से ना बलदा उहदे घर बलदा हुण मैं कहना जन जाएगी ते मुकाबला भी जरूर होगा पर मैं आख्या भाईया मामदीना तू जंज ही ना लिया चौधरी जंज तो जरूर आवे अज ये जवान ने सानू फेर लटका रहा ये बाहर की गल है कि असं जित के डोली लगाने इस पिंड की भी कमली साढ़े पिंड का कब्रस्तान भी दीवा बालन आवे गल की फिर करो दे चुगली करता है आते मैं गया ही हम बड़ा चौधरी त्रां चीज छड़ के तेरा जा बनन की फिक्र दे अच्छा तेन खाब चा के दस गया सी मलिक दिन ने नहीं हम मलिक दिन छड़ चौधरी की पिनी एको ही तो पैली आदत है वक्त तो पहले किसी का कुंडा खड़का देने तो लोग कहने चौधरी करता मैं आख्या चौधरी जी ये चुगल होर ठीक कहता वह असी दसने डोगरा तू कमली के पिछे कमला यानी के रांझा नहीं है ख्याल से कुछ यहो जी ये मता देना वह वास्ता ही रांझे वाली रेह तो पिछा मुड़िया रिड़क सुटती होंगी रांझा बन गया कन्न पड़वाने पैण गए मलिक दिन नहीं ना असा कन्न नहीं पड़वाने रिड पड़वा तैयार हाँ भावे जुवे की बैड खोल ला नहीं गल चौधरी जे तू कमली हासिल करना चाहना है तो बेली अपने रस्ते चो हटा पता ही के ना उन्हें बहुली जानो मार दिता सी पर कमली का डोला नहीं सी चुकन दिता कमली नहीं छड़ना चाहता कमली मैं छुड़ा के लिया और मैं कमली का डोला भी लाख तो लाके लगा मैंने कहते नहीं उठ उठे तो फुटा खा साड़ी जंज वेले भी तू ही मेरे कान में कुछ फूकिया वाह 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 कि एहसान फरामोश हो और कान में कुछ फूकिया सेरिया वाले का रिश्ता आया सी चुगली जाने बना मेरी ने तेरे पुत्र क्यों मारिया आप कमली प्यार करता सी एक नंडी करके कोल रख दिया कुड़ी का हिस्सा पे देते दे। गलते ना लगी खुदा बख्शा बर्बाद करा देगा ही मैं बर्बाद करा देगा साडे पुत्र का कातिल इतने फेरे बन के आवे तो सही जे जिंदा चुर गया ना तो फिर उन्होंने मनागा और तेरा खाना खराब हो चुगल खोरा वक्त तो पहलो किसी का कुंडा खड़का देने लोग कहने चुगली करता रोवे चुगली करने की भुलेखे पे पाना शरीफ आदमियों जे बेली ए पुत्र का कातिल हों तो कबर से आके क्यों रोंदा चौधरी खुदा बख्शा तू भी जिंदा छड़ के ना आ जाओ भूल गया तेरा निश्चित मारिया जाए चुगल खोरा मैं थोड़ी याद आया मारिया तो है ना मैनू जो हूं यह जन तुडे पिंड अपड़ गई तो फिर आख्या जे मैनू चुगल खोर लगा हाल तू सानू रोंदा कि वो मथे लगा पू वाले खुदा दे वास्ते ना पूछो गल की तो फिर कहोगे चुगली करना तुसी जान लैके जाओ तू चुगली मार पावे असा तेन खुल दी तू ये दस पे रोना मैं तो किन्ना पहला तुहाडे पिंड तुर गया आया सा पर इन्हें मैं अज फिर बुलाया ते कहन लगे ते कहन लगे पर मेरे को ना पूछो ये गल मेरे को ना पूछो ते डोली लिया वाली गल करो अब मर जाए की गल का पाव दान दिया है रस्ता और क्या जो कह एको ही देरी आने से वक्त तो पहले किसी का कुंडा खड़का देने तो लोग कहने में चुग नहीं करता और गल मैं कर देना पर नाल मेहनत भी कर रहा वा कि जंग वापस मिल जाना ना मुरादा सानू चंगी तरह पता है तू चोर खोर है असि पुछया खाली तेतों तेन इस पिंडों मार क्यों पई गए मुताब दीना मेरे को सच ना बुलवाओ चौधरी कुड़ी जी तुसी जान जा रहे हो जदों भी जान आई है मैनू जुतियां ही पईयां ने अच्छा पता ही ना तुहाडे पिंड में मार खा के आया सा उदों भी इसे कुड़ी की जंग का झगड़ा सी लोकी कहंदे ने इहदे चाल चलन ते पर्दा पा दिओ मैं पर्दा कित्थों पावां और की कह रहे हो मैं तेरे पैरों से हाथ रख के मिन्नत करना चौधरी
और मैंने हर तीजे महीने की जुतियां भी बचा लै इस कुड़ी की डोली लै जा नहीं तो इन्हें किसी होर का अख मटका लगा के तो फिर जज बुला लेनी जे हाँ मैं मर गया हाँ कोई तो पैड़ी आदत हाँ कोई पैड़ी आदत कोई पैड़ी आदत लुकाई ना बेली सच सच दस तेरी ते इस कुड़ी की मुलाकात किवें हुई सी मुलाकात तो इस तरह ही हुई सी चाचा जिस तरह यह चुगल होर दस गया तो फिर मेरा ख्याल है वह चुगली करके नहीं सच आख दी है तो जे तू बुरा ना मनावे तो फिर इस बदनामी के डोले को बेहतरे भी असी जबत लै जाइए नहीं तो याद रख असी कुड़ी की डोली नहीं बदनामी का चिक्का लैके अपने पिंड जावे तो फिर मैं की आख सकना चाचा जिस तरह तुहाडी मर्जी चंगा ठीक है फिर लाओ भराओ जंग वापस जाएगी चलो रखने पैणगे गल की फिर कहो चुगली करता आज मैं गया रस्ता हाई
ओए तू मेरिया नकल करना खबरदार इको जो भैड़ी आदत है मैं तेरी आदत बदल देंगा पिंडों बाहर करवा देंगा और पिंड वाली घर से बड़ी दूर है मैं तुम्हें इस कार्य को कटावगा हूने ऐसे वेले आएगा तरफता मैं कहा बेबे कालो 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 एक लफड़ नोट साम ला भी घोड़े ने आएगा तरफता चलो उठो बताब दीना तो किधर होर जाके बजाब दीना ले उस समय बताब दीना वो मैं कांदे में दर्द गवाई है वो मैं कांदे में मर जीवन गवाया है वो मैं तो तुम मर के उठांगा अखी तेरा जनाजा नहीं चुक सकते पा रहा है तो जे तू इथे रहना ही है तो बेबे कालो तू अपनी मसाला खवाने वाली शर्त पूरी कर हाँ हूं दुड़की ला लेंदा रब मैं जी बड़िया शर्त जीती हुई ने लिया किसे मसाला है मैं तुहाडे मसाले दुड़की लवा दिया ओ मैं के बेबे कालो वो छेती नाल मसाला खवा दे लगी ने शायद तकनिया पाए ने रफ्ता रफ्ता झाखा पता लग जाना तू के नस्ल का घोड़ा लिया लिया कुछ भी नहीं है एक की इसमें मसाला है उन्हें पता लग जाता है ना मैं क्या घोड़ा जी जरा बार बल मुंह कर लो ये हिंकते भी जाओ तो नाले पार्टी लुहारी की आवाज भी लाते जाओ पर मेरी आखरी गल याद रखी चौधरी जे दुआ पिंडा का निशान देन दिया तो फिर आखी तू असी तेरे सारे दुख दूर कर देंगे चौधरी डोगरा ये दस अज कि बुलाए मैं तेरे नाल एक सौदा करना चाहना मुताब दी ना मुंह मंगिया माल देंगे और माल तो असा तेरे को लेना ही है कम दस कम की कमली साढ़े लूह लूह वस गई असी उन्हें हर कीमत से हासिल करना चाहते हैं और दां तेनू असी दस दें एक हजार रुपया तू वा दे मुक गए एलेफर्ट 500 का कैबिनेट पहला नाल ही सुन लो बेली नू ऐस पिंड मैं भेज देना वा ते तुसी एक काम करना उन्हें फड़ के अंदर बंद कर देना तुसी पुछोगे ओ क्यों ये ते तुम दसना ही पवेगा तो यह भी सुन लो बेली नू करके अंदर बंद ते सुनेहा भेज दिओ उहदे पिंड कमली नू दे जाओ ते बेली नू लै जाओ नहीं तो असी उन्हें कतल कर दें वाह भाई वाह खूब गुर दसी अरे करेगा कदों बस मैं गया ते ओ आया ही समझो इको ही ते पैड़ी आदत है उठ ते फुटने वाली गल कर मैं उन्हें आंदिया वेखना चाहना मैं कहना पिंडों निकल जा इतने जुत्तियां मारदा मारदा पिंडों बाहर छड़ के आवांगा जुत्ती पा लो जनाब मैं अपनी जुत्ती नाल ही टुर के पिंडों बाहर निकल जावांगा ना मुराद कितने सच ही ना कहंदा होवे कमली इस पिंड च आंदी ते है ना हाँ भाइया खुदा बख्शा बैठ किमें आया मैं इसलिए आया चौधरी भी कमली ने समझा देवो कि रात वेले साडे पिंड दे कब्रिस्तान विच ना आया थे भाइया वो कमली है ते कमले किसे दे समझाया नहीं समझ रहे पर मैनू ये खतरा है कि डोगर साडे दे किसे दे कोई अच्छा वार ना कर दे चलिया जिन्हें उन्हें कमली बनाया ओहो जी सदा निगहवान बीनो बेलिया जे आ ही गए बेलिया तो मैनू यह दस कि मैनू कि गुनाह की सजा दी है
मैं तो तू सिर्फ ये दस बीनो कि तेन व्याह के पिंडों जंज जा रही है। जंज मेरी जंज त्यार से टुर भी गई हुई है बेलिया, मेरे तो सिर्फ आग ही सुते ने, सुहाग ते जागदा है। मैं समझ गया वा, मैनू इत्थे भेजण लई सारा चक्कर चुगल होर ने चलाया वे। चक्कर नहीं तू चलाया, घेरा पवाया तू, तुहानू पटली अंदर पा देना, फड़ लो सोहे नू ते मेरी हवेली चे जाके बंद कर दिओ। तगड़ा जा मलिक दिल्ली, हाथ सीधे रख जवाना, चल टुर। हाँ हाँ हाँ, रांझा चिलम तार के ले आया ते हुक्का ते ले आके तार दीती ते हीर ने काश लाया। बहुत खांग आए तमाकू बड़ा खड़ा सी ते फिर की कहंदी, की कहंदी है? हीरे आ गया जोगिया झूठ बोले, ते कौन किसे दे कम सवार दा, तेरा कख ना रवे। लो बी एक बड़ी भैड़ी शहर लगी आंदी जे ते पहले एन मोड़ ली। कौन चुगलखोर? ते होर की आदमखोर? नहीं वो चोरां दे घर दे विच मोर, मैनू ना मोड़ना, मैं गल करके आपे ही टुर जावांगा। चुगलखोर गल ही ते तेनू करन नहीं देनी, और जे तू गल कर दीती ते खाना खराब, और मैं कहना चुप करके इथों चला जा, और नहीं तो जीप ते पून लड़ा देंगे ते फिर फप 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 करदा फिरेंगा। ओए ना करन दे गल, असी भी गल करके खुश नहीं हां, पर तुहानू पता उदों ही लगेगा जदों डोगर बेली दा कुट भर लएगा। ओ चुगलखोरा हां, तेरा खाना खराब पर है, और बेली उत्थे किस तरह गया रस्ता रस्ता? इक्को ही ते पैड़ी आदत है। अच्छा ते तू घल्या ओनू? जड़े तू गल की जे झूठ निकली फिर तुसी मेरे डकरे कर देना। और डकरे नहीं है, कीमा का कीमा। क्यों ठीक ही कहना होना, मेरा ख्याल है ते बंदे कठे करके ते डोगर ते पिंड ते हमला कर दिए। चुप कर, चुप कर, हिटलर दे पुत्रा हमला कर दिए, और पहले चौधरी होरां दे पुछ लईए, और फिर कहणगे सानूं नहीं जे पुछिया। और चलो मेरे नाल, और चलो चलो चल चुप तेन भी चुगल होरां। मैनू छेती दम फारग कर दे, मैं बड़े जरूरी काम जाना है। की फारग है? हद हो गई है, वो बेली नू फसांदा जेड़ा 500 रुपया देना ही वो दे, और मैं तेरे को तमाकू वेख के आया। उठ जा इथों, ते मार मार के पत्नी अंदर पा दूंगा। बेली नू तू की फसाया सुन ते मैं फड़िया सी। शाबाश भाई, होए ते जमेदा चोरां नू मोर, गल कीती ते कमेंगा चुगली करदा। हां एक गल मेरी जानी बहार दी होर सुन लै, बेली जे इथों जूदा निकल गया ते उन्हें तेरे डकरे कर देने। ओए असीं एडे कच्चे नहीं, जे कमली ना मिली ते पहली ते टकरे असी करांगे। बस बस मैं भी यही चाहना वा। अजे तुहानू पता लग गया सी कि बेली सुसुणे दे पिंड पड़ गया, ते तुसी मैनू क्यों लेके आया? हुण ते धावा क्यों ना बोल दिता? ते जे असी धावा बोलने चौधरी जी, ते तुसी सानू झूठा करना सी कि सानू ते पुछ लैंदे हो रस्ता रस्ता, ते फिर मैं हुण तुहाथों पहला बेली नू फड़ाउण लई टुरांगा। चलो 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 चलो, मननी नहीं ते मारिया जाना। लो भाई लगा जे छड़ तगड़े हो जाओ। ए मैं आख्या पसूड़ी जी केड़ी तुहाडी मननी? अब बेली नू धोखे नाल बुला के ते डोगर दे अंदर बंद कीता है जी, उन्हें थोड़ी देर दे बाद उन्हें मार छड़ना है, ते बेली दे पिंड वाले उन्हें छुड़ाने वास्ते आ रहे ने। बेली उन्हां नू मिलदा नहीं ते उन्होंने तुहानू मार मार के अल्लाह बेली कर देना। चंगा भाई सलामा ला, तुम सोच लै नंबरी, मैंने इस गल झूठ छोड़ा ते सच पे बहुता लगता ही। और तेनू ते हर गल बहुती लगती है, और डोगर का घर कोई दूर है, उथे लगे चलने तो झूठ सच का हुणे नतारा हो जाएगा। चल फिर चलिए। दोनों पिंडा ने मेरे नाल मखा लाया सी, हुणे कड़ी तक दोवें पिंड तबाह। कालो वो छेती दा मेरी शादी कर दे, मैं पुलिस नु बयान दे के आया वा कि मेरी शादी तेरे घर हो रही है। मैं मर गई, हुण की होवेगा? होवेगा की, पुलिस आवेगी
जे उन्होंने पता चल गया कि मेरी शादी इतने नहीं हुई हुई कि वो तेनू ते तेरी धी नू इस केस विच पड़ा ला देंगे। चल तू मेरे चल के मिनट शादी कर ले। तेरे नाल नहीं, मैं तेरी धी नाल निकाह करना चाहता। तेरा सत्या नाश दिल मेरी धी ते दिलास ते मैनू देंदा रहा। निकल जा तू, मैं पुलिस नाल भी आपकी गल कर लांगी। नादान कालो, गल की करेंगी चुगली करता। बेली मैं उस पिंड च फड़वा आया वा। कड़ी दो कड़ी दे विच दो पिंडा की लड़ाई होगी, दोनों तबाह हो जाएंगे। तबाह होने तू दो पिंड तबाह होने तो पहले मैं तेरे जानो मार देवगी। तेरा बेड़ा गर्क इको ही तो भैड़ी आदत है। तुम भी सुन लो तो मैं पिंड वाले ने भी आ गया वा, कमली दे जान ते बेली लै जान, नहीं तो असी भी उतो लाश ही लैके आया था तो लाश ही उसे करांगे। जरा बुआ ते खोला वड्या बहादरा। खोल जरा बुआ, एदिया पतलियां अंदर पा दो। नवी चौधरी ना तो इतने बेली आ ना डोगर, कुछ बंदे अंदर डिगे ने। हां हां अंदर लवे नस गए, जाने ना पाए। आ जा किंगड़ा, उठ के खड़ो। चौधरी तुम भी साढ़े पिछे पिछे अगले जान आ गए। मलिक तिन्नी, ओए मलिक तिन्नी दिया पुत्रा, बेली कितें? बेली सानू लम्मा पा के तुर गया। मलिक डोगर कितें? डोगर साढ़े बेली भी मगर तुर गया। मलिक तिन्नी इतना खा जा, उठे किंगड़ा ओदा पिछे करिए। मैं ते चरोकड़ा मर गया मलिक तिन्नी। ओए सट ते मैनू भी टिकाणी लगी है। फिर इत्थे ही मर जाओ आराम नाल मलिक तिन्नी। इन्हां वड्डियां लोकां दी लड़ाई च असीं की लैणा? चाहे कुत्ते मर गए, चाहे असी चमचे मर गए। मलिक तिन्नी मुकाबले ना लाओ, पछताओगे। हुण दोवें पिंड तबाह हो जाणगे। गल कीती ते मताब दीना इत पिंड दा डोगर चले आ रहा है ते नाले उहदे पिंड वाले भी आ रहे ने। बेली दे पिंड वाले भी चले आ रहे ने। मुताब दी ना, ओए किते लुक जा, ओ नहीं ते तेनू मार छड़नगे। ओए वेख लैणगे ते नहीं छड़नगे, नहीं छड़नगे, ओ तेनू नहीं छड़नगे। मैं तेनू दसण आया कि तेरा भरा पीनो वालों मुंह मोड़ के आ गए। ओदे वालों मुंह मोड़ आए पर क्यों वीर बे?
वो इस लई कि मैं तेरी डोली डोर के ते बीनू नू व्याह के नहीं लिया सकता। मैं डोगर दी जिद मन के ते अपनी कमली भैन के दुखां च वाधा नहीं कर सकता। बस बेली मौत नू गले लाने वास्ते तैयार हो जा। हत्थां नाल कुछ नहीं बनिया ते हथियारां ते आ गए। बहादरी का एडा ही महान ही ते बंदूक नू परां सुट के मेरे सामने आ जा। ओए मैं हत्थां नाल ही तेरियां पसलियां अंदर पा देंगा। तेरे प्यार नू जिंदा रखने वास्ते ते मैं अपने प्यार नू पिछे छड्ड आया सा। तू मौत दे मुंह अगे क्यों आ गई हूं? एदे नाल ते मैं चक्कर लैनी सी। कमलीए मैनू माफ कर दी। ए गोली मैं तेरे सीने च नहीं अपने प्यार दे सीने च मार ली है। कमलीए अज मेरा प्यार मेरे अपने हथी मर गया। प्यार भी कदी मरे? जे प्यार मरण वाली शय हुंदी ते मैं कदों दी बोली नू भुल के तेरी हो गई हुंदी। डोगर जे तेन मेरे ना सच्चा प्यार है ते कसम खा आज तो बाद तेरे हाथ किसे ते नहीं उठनगे ते किसे ना तेरी दुश्मनी नहीं लगेगी। कमली मैनू तेरे सदरा परे लो दी कसम आज तो बाद लोग समझनगे डोगर मर गया ते बेली इस गल का गवाह रहेगा। बेली गवाह उन्हें इतने दूं पिंडा वाले ने आ जाना है तो फिर ना तू रहेगा ना बेली मेरे नाल मत्था लान दा तो हूं पता लगे। डोगरा खाया लोड़ी है कमलीए की होया तेनू मेरी धीए तेरे बुद्धल ने तेरे से हाथ चुके है तेरे लहू नाल किने होली खेडी है मेरी धीए। तेरे खून नाल उन्हें हाथ रंगे ने चाचा जिन्हें मेरी डोली ले जाने का बड़ा ही चा। डोगर ने मैं डोगर ने जूदिया नहीं छटना। नहीं अब सारे गल के दिन से कमली बनाया थी किसे और कमली कमली है चाचा जब तक मैं जीवना वा तुहाडे विच कोई भी अमन चैन ना लेगा। ओए डोगरा बेली किथे बोलता क्यों नहीं? पर किते उन्हूं मारते नहीं हो छड़िया? गोली तो उन्हें मारी सी पर कमली सामने आ गई। गोली आप खा ली सी तो मार मैनू सटिया सी। ओ पैड़िया कमली नू मार दिता ही उस बेनसीब ने तेरा की बगाड़िया सी। हाय हाय कमली ते मरदी मरदी इन्हां दी फेर सुलह करा गई है। खैर कोई गल गल्लां ते तेरियां सारियां ही सच्चियां ने डोगरा पर कमली दे मरण दा बड़ा दुख होया है। ये चंगा नहीं हो कीता तो पर पैड़िया हुण इत्थे ही खलो रहे हैं चल तुर। नहीं चाचा मैनू अपने किते की सजा पोट लेंगे। भाई खुदा बख्शा ए चोल खोर की आवाज लगती। आहो नंबरी चला हाँ वेखिए बेड़ा गड़का की होया पिया। वो चोल खोरा की होया ही सप नू सप लड़ गया जे मौत भी मेनू नहीं
ਆਇਆ ਜੀ ਡੋਗਰ। ਆਓ ਥਾਣੇਦਾਰ ਜੀ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਪਕੜੋ ਇਹਨੂੰ। ਇਹ ਕਿਹਦੀ ਲਾਸ਼ ਹੈ? ਇਹਨੂੰ ਕਿਹਨੇ ਕਤਲ ਕੀਤਾ? ਉਹ ਜਨਾਬ, ਇਹਨੂੰ ਕਿਹਨੇ ਕਤਲ ਕਰਨਾ ਸੀ? ਇਹ ਤੇ ਉਹ ਬੰਦੇ ਜੇ ਵੀ ਮਰਦਿਆਂ ਮਰਦਿਆਂ ਵੀ ਪੰਜਾਂ ਛੀਆਂ ਨੂੰ ਲੈ ਜਾਣ। ਇਹ ਅਸਲ ਫਸਾਦ ਦੀ ਜੜ ਇਹੋ ਹੀ ਸਾਜੇ ਦਾ ਮਸ਼ਹੂਰ ਮਤਾਬ ਦੀਨ ਚੋਲ ਖੋਰ, ਇਹਨੂੰ ਸੱਪ ਲੜ ਗਿਆ ਜੀ। ਓ ਅੱਛਾ, ਲੈ ਚਲੋ ਇਹਨੂੰ। ਰਸਤਾ ਰਸਤਾ ਵਧੇ ਪਰਵਰਦਿਗਾਰ ਨਾ।